خوشی خبر کے اس نئے ایپیسوڈ میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ کے نہایت شکر گزار ہیں. آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہیں, لائک کرتے ہیں, آپ کی ای میلز کے لیے, فیڈ بیکس کے لیے, فون کالز کے لیے آپ کے نہایت شکر گزار ہیں. اور امید کرتے ہیں کہ آپ اس پروگرام کو دیکھ کر خدا سے برکت پا رہے ہیں. اور آج جب اس پروگرام کو شروع کریں گے تو ہم یہ بھی کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ان تمام تر ویورس کو جنہوں نے ہولی منائی ہے, کہ ان کی ہولی اچھی گزری ہوگی, ہولی کا دن, اور آپ کی زندگی میں بہت ہی کلرفل خوشیاں آئی ہوں گی. خداوند آپ کو اور خوشیاں دے اور اس طرح خوشیوں کے رنگ اس دنیا میں بکھیرتے رہیں. آئیے ہم دعا کریں گے اور دعا سے پروگرام کا آغاز کریں گے. باپ, آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں اس پروگرام کے لیے. ایک بار پھر آپ نے ہمیں زندگی دی کہ ہم اس پروگرام کو کر سکیں, دیکھ سکیں, سن سکیں. میں اپنے آپ کو, دیکھنے والوں کو آپ کے پوتر ہاتھوں میں دیتا ہوں. ہم کچھ علم نہیں رکھتے, جو بھی آپ کا پاک روح ہمیں سکھائے, ہمیں بتائے, وہ آج ہماری زندگی کے لیے برکت کا باعث ہو. یسوع کے نام میں آمین. آج ایک بار پھر ہم اپنے اسی ٹاپک کو آگے بڑھائیں گے کہ علم الانسان, انسان کے بارے میں علم, دا نالج اباؤٹ مین. ہم انسان ہیں, ہر دنیا کے لوگ جو کسی بھی علاقے میں رہتے ہیں, بھی کسی بھی کلر کے ہیں, کسی بھی ذات کے ہیں, کسی بھی مذہب کے ہیں, وہ سب انسان ہیں. خدا نے باغ عدن میں, گارڈن آف ایڈن میں آدم کو پیدا کیا, آدم کو مٹی سے بنایا, مٹی سے خلق کیا. اور ہم نے دیکھا پچھلے پروگرامز میں کہ اس کے اندر زندگی کا دم پھونکا, آدم جیتی جان بن گیا, ہی بیکیم اے لیونگ سول. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسی آدم کے اندر سے, آل دو ہی واز اے میل, ہی کریٹڈ اے فیمیل. خدا نے اسی آدم کی ایک پسلی کو نکال کر اس کو فیمیل بنا دیا. اور پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ خدا جو ہے وہ روحوں کو بھیجتا ہے. انسان جو کہ جسم ہے, وہ اس سے دوسرا جسم تو پیدا ہو سکتا ہے, لیکن اس جسم کے اندر روح جو ہے وہ آسمان سے آتی ہے, خدا کی طرف سے آتی ہے. ایوب نبی کے بارے میں ہم نے دیکھا, اس نے کہا کہ خدا جب اپنی روح کو بلا لیتا ہے تو انسان مر جاتے ہیں. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح روح جو ہے وہ, اس کا کوئی جینڈر نہیں, نہ وہ میل ہے نہ فیمیل ہے, اٹس جسٹ اے اسپرٹ, وہ روح ہے. آج اس پروگرام کو آگے بڑھائیں گے اور ہم دیکھیں گے وہاں پر ہی سے جہاں پہ ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جو روح ہے اس کا اوریجن اور اس کی ڈیسٹینیشن وہ سیم ہے. وہ خدا میں سے آتا ہے اور روح نے خدا کے پاس ہی جانا ہے. کوئی بھی انسان اپنے روح کو اپنی باڈی میں سے نکلنے سے روک نہیں سکتا. جو وقت اس کے لیے مقرر ہے, داؤد نبی فرماتے ہیں کہ انسان کے لیے ایک دن پیدا ہونے کا اور ایک دن مرنے کا مقرر, کوئی اسے تبدیل نہیں کر سکتا. سو جس طرح جسم اور جان, انسان ایک مرد اور عورت کے ملاپ سے وجود میں آتے ہیں, روح اس فیٹس کے اندر خدا سے آتا ہے. اور پھر خدا, جب وہ انسان مر جاتا ہے تو خدا کے پاس ہی چلی جاتی ہے روح, اس دنیا میں نہیں رہتی. کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ جسم اور جان, جسم اور گوشت آسمان کی بادشاہی میں نہیں جا سکتے. موسیٰ کو منع کیا گیا کہ تو خون نہ کھانا, کیونکہ خون میں جان ہے. اس لیے جب جانور کو کھاتے ہیں تو اس کا خون نہیں کھاتے, کیونکہ خون میں, خدا نے یہ شریعت دی کہ خون میں جان ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسپرٹ جو کہ روح ہے اور باڈی, دو ڈفرینٹ میڈیاز ہیں جن کو کنیکٹ کرنے کے لیے ایک چیز بیچ میں رکھی گئی جس کا نام ہے پران, جان. جسٹ لائک کنیکٹنگ ٹو کمپیوٹرس, ایک وائر کی ضرورت ہے. اس لیے روح جو ہے وہ فیل نہیں کر سکتا آؤٹر ورلڈ کو, اور باڈی
स्पिरिट वर्ल्ड को फील नहीं कर सकती अनलेस देयर इज अ स्पिरिट, देयर इज अ सोल, जान है. जान जो है वो कम्युनिकेटर है रूह का और बदन का. और हमने ये भी देखा था कि जान जब दुनिया से ताल्लुक रखना चाहती, कनेक्ट करना चाहती है तो वो बॉडी को इस्तेमाल करती है, और जान को जब स्पिरिट वर्ल्ड से कनेक्ट करना होता है तो वो स्पिरिट को, हमारे अंदर इंसान की स्पिरिट को इस्तेमाल करती है, या खुदा के स्पिरिट से कनेक्ट होने के लिए या शैतान की स्पिरिट से कनेक्ट होने के लिए. वो एक डिफरेंट टॉपिक है, उसके बारे में आज हम बात नहीं कर रहे हैं. हम इंसान के बारे में देख रहे हैं, आदम के बारे में देख रहे हैं. आदम को जब तख्लीक किया गया उसे मखलूकात का टॉप क्रिएट किया गया, उसके कब्ज़े में सब कुछ था. बाइबल में लिखा है कि आदम ने मछलियों के नाम रखे, आदम ने जानवरों के नाम रखे, आदम ने परिंदों के नाम रखे. और खुदा आदम से इतना प्यार करता था कि उसने देखा आदम अकेला है, उसकी तरह का कोई जानदार है नहीं, तो उस मोहब्बत में मजबूर होकर खुदा ने आदम में से एक औरत को बनाया और दोनों को कहा कि फलो और बढ़ो और ज़मीन के ऊपर हुक्मरानी करो. आदम के गुनाह की वजह से जब उसने उस फल को खा लिया, ही लॉस्ट द पावर टू रूल द अर्थ. और आज वो पावर शैतान के पास है. आदम को मरने के लिए नहीं बनाया गया था, आदम को एक फ्री विल दी गई थी. जब वो फल खाने लगा तो खुदा देख रहा था, खुदा चाहता तो आकर आदम को रोक भी सकता था कि तू इस फल को ना खाना, तू मर जाएगा. लेकिन खुदा ने हमें रोबोट्स क्रिएट नहीं किया, ही हैज़ क्रिएटेड अस इन फ्री विल. हमारी अपनी मर्जी पर उसने हमें छोड़ा है. और खुदा ने वार्निंग भी दी थी कि इस फल को ना खाना, तू सब बाग के सारे फलों को खा सकता है, इसको ना खाना, इसको जब खाएगा तो तू मर जाएगा. लेकिन आदम ने खालिक से ज़्यादा मखलूकात से मोहब्बत की, वो फल उसको ज़्यादा पसंद आया फल के बनाने वाले से, और उसने फल खा लिया. और आज मौत, हम इस हवाले को पढ़ेंगे जहाँ पर लिखा है पैदाइश की किताब में, बुक ऑफ जेनेसिस, उत्पत्ति की किताब हिंदी की बाइबल में. अगर आपके पास बाइबल है तो देख सकते हैं, नहीं तो आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं. पैदाइश की किताब में उसका चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 16 दूसरे बाब की 16वीं आयत. और खुदावंद खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेक और बद की पहचान के दरख्त का कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज़ तूने उसमें से खाया तू मरा. अब हम ये देखते हैं, जब आदम ने उस फ्रूट को खा लिया, उस फल को खा लिया, तो आदम तो नहीं मरा, ना हवा मरी, बल्कि लिखा है कि आदम की टोटल एज, जो बाइबल में आदम की टोटल एज दी गई है, इट्स 930 ईयर्स. 930 साल आदम जिंदा रहा फल को खाने के बावजूद. तो क्या खुदा, हम ये अल्फाज तो नहीं कह सकते, लेकिन बाइबल में लिखा कि खुदा इंसान नहीं कि जो झूठ बोले, खुदा कभी झूठ नहीं बोल सकता. तो फिर ये फ्रेज कि जिस दिन तू इस फल को खाएगा तू मरेगा, उसका क्या मतलब है? हमने देखा कि जब आदम को खल्क किया गया, उसका पुतला बनाया गया, उसके अंदर जिंदगी का दम फूंका, आदम जीती जान हो गया, लेकिन जब उसने गुनाह किया तो वो मर गया. क्या मतलब? इंसान फिजिकली उस वक़्त तो नहीं मरा, लेकिन स्पिरिचुअली उसका खुदा से ताल्लुक कट गया. खुदा इंसान से इतनी मोहब्बत करता था कि मोहब्बत में ही तो उसने इंसान को बनाया था. उसने वर्शिप करने के लिए इंसान को नहीं बनाया था. वर्शिप के लिए तो हज़ारों लाखों करोबी फरिश्ते थे जो उसकी परस्तिश करते थे, खुदा को सजदा करते हैं. खुदा ने इंसान को सजदा करने के लिए नहीं बनाया, बल्कि एक शायर कहता है कि खुदा से मोहब्बत के लिए ही इंसान को बनाया था, वरना परस्तिश के लिए तो हज़ारों लाखों करोबी थे, फरिश्ते थे. अब जब रोज़ खुदा आकर उनसे मिलता था, उनसे बातें करता था, जब फल को खा लिया, हुक्म तोड़ दिया,
चाहता तो जिब्राइल फरिश्ते को भेज देता, आदम ने और हवा ने गुनाह किया, जाकर इनको मार दो। लेकिन खुदा की मोहब्बत देखें, खुदा का प्यार देखें, खुदा खुद तीसरे आसमान से बागे अदन में उतरता है, आदम को कह रहा है, आवाज़ दे रहा है, आए आदम तू कहाँ है। आज भी वो मुझसे और आपसे पूछ रहा है, आए आदम मैंने तो तुझे अपनी मोहब्बत में पैदा किया है, तू मुझे छोड़कर तू गैरों की मोहब्बत में लग गया है, तू माल और दौलत की मोहब्बत में लगा हुआ है, तू दुनिया की मोहब्बत में लगा हुआ है, तू अपने डॉलर बनाने की मोहब्बत में लगा हुआ है, तू मुझसे मोहब्बत नहीं करता। जब आदम को कहा, आदम तू कहाँ है, आदम ने क्या जवाब दिया? जब आदम ने और हवा ने वो फल खाया, उससे पहले वो खुदा के जलाल में, उस नूर में रहते थे, ग्लोरी ऑफ गॉड उनको सराउंड किए हुए थी, वो खुदा से बातें करते थे। जब फल खाया तो उन्होंने नोटिस किया, वी आर नेकेड, हम नंगे हैं, एक दूसरे से शर्माने लगे, क्योंकि गुनाह आ गया। गुनाह आज भी एक छोटा बच्चा पैदा होता है, वो गुनाहगार ही है, क्यों? आदम का खून उसके अंदर है, इसलिए तो बच्चा मर जाता है। मौत आ गई आदम के गुनाह से। छोटा बच्चा पैदा होता है, 3-4 साल का, 2 साल का होता है, ग्लास तोड़ देता है, माँ पूछती बेटा किसने तोड़ा, कहता मैंने नहीं तोड़ा, पप्पू ने तोड़ा, उसको किसने बता दिया कि झूठ बोले, क्योंकि गुनाह उसके अंदर बसा हुआ है, गुनाह उसके सृष्टि के अंदर है। आदम ने गुनाह कर लिया और आज मौत आदम के बाद हर इंसान को अपने लपेट में लिए हुए है। खुदा हमें मौत से बचाना चाहता है, हमें मौत से छुड़ाना चाहता है, वो नहीं चाहता कि हम मरें और जहन्नम की आग में चले जाएं। जहन्नम की आग उसने हमारे लिए क्रिएट नहीं की, वो तो शैतान और उसके फरिश्तों के लिए क्रिएट की है, बाइबल में लिखा है। शैतान की ये कोशिश है कि उस जहन्नम की आग में जो उसके लिए बनाई गई इंसानों को भी ले जाए, इसलिए तो बागे अदन में आ गया, उसने हवा से बात की, उसको पसंद नहीं आया कि खुदा इंसान से मोहब्बत करे और इंसान खुदा से मोहब्बत करे। हमने प्री एडमाइट रेस के बारे में देखा जो जमीन पर थी। सो आदम ने कहा कि मैं नंगा हूं, खुदा ने कहा तुझे किसने बता दिया, उसने कहा मुझे तुझे किसने बताया कि तू नंगा, क्या तूने उस दरख्त का फल खाया? क्या खुदा को पता नहीं था, खुदा देख नहीं रहा था कि आदम ने फल खा लिया, फिर भी उससे पूछ रहा है? खुदा की मोहब्बत देखें, नाराज नहीं हो रहा, उनको गुस्से नहीं हो रहा, उनसे प्यार से बात कर रहा है। खुदा है जिसने यूनिवर्स को बनाया है, आदम तो डस्ट से बना है, खुदा खुद है। लफ्ज़ खुदा का मतलब ये है कि वो खुद से है, किसी ने उसको तख्लीक नहीं किया, वो खुदा है, फारसी जुबान का लफ्ज़। खुदा आदम से पूछ रहा है, क्या तूने फल खाया? अब आदम, काश कि आदम कहता हाँ मैंने फल खा लिया। आज भी हम अपने गुनाह का इकरार नहीं करते, हम दूसरों पर इल्ज़ाम लगाते हैं। कोई शराब पीता है, कहता मैं तो उस गम में शराब पी रहा हूँ। कोई गुनाह करता है, कहता मैंने गुनाह नहीं किया, इसने मुझे बोला तो मैं गुनाह कर रहा हूँ, मैं तो ये काम करता नहीं, इसने मुझे बोला। आदम ने क्या जवाब दिया? आदम ने कहा कि जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है उसने मुझे इस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। आदम ने औरत पर इल्ज़ाम लगा दिया। आज भी हमें दूसरों पर इल्ज़ाम लगाते रहते हैं अपनी गलतियों का, गुनाह खुद करते हैं, इल्ज़ाम दूसरों पर लगा देते हैं। औरत से पूछा, तब खुदा ने औरत से पूछा कि तूने ये क्या किया? औरत ने भी क्या कहा? औरत ने तो सच बोला, औरत ने कहा कि सांप ने मुझको बहकाया तो मैंने खाया। फिर उसके बाद खुदा ने सांप से पूछा, और आज सांप की जो एनाटॉमी है फिर खुदा ने चेंज कर दी, उसको सजा दी कि तू पूरी ज़िंदगी पेट के बल चलेगा और अपनी उम्र भर खाक चाटेगा। हम नहीं जानते सांप की पहली एनाटॉमी क्या है, जो फॉसल्स मिले हैं उसमें देखते हैं सांपों की टांगे थीं, पुराने फॉसल्स में ऐसे स्नेक्स मिले हैं जिनकी टांगे थी। वी डोंट नो कि उसकी शेप क्या थी, वो दरख्त पर था क्या, उसके पर थे नहीं थे, वो किस तरह खाता था, जिस तरह आज उसकी ज़ुबान निकलती वैसे थी, क्योंकि खुदा ने उसको सजा दी कि तू पेट के बल चलेगा और अपनी ज़मीन से खाक चाटेगा। क्यों खाक चाटेगा? क्योंकि आदम खाक से बना था, आदम को खाक से तख्लीक की गई थी, इसलिए सांप आज भी खाक चाटता रहता है, ये उसकी सज़ा है। फिर कहा कि मैं तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डाल दूंगा, वो तेरे सर को कुचलेगा तो उसकी एड़ी पर काटेगा।
फिर उसने औरत से कहा, मैं तेरे दर्द हमल को बहुत बढ़ाऊंगा। ये सारी बातें आप पैदाइश की किताब में देख सकते हैं। हम अपने टॉपिक पर वापस आ रहे हैं, मौत। आदम क्यों मर गया, कैसे मर गया? जब इंसान की खुदा से जुदाई हो जाती, जब गुनाह बीच में आ जाता है, तो इसका मतलब इंसान स्पिरिचुअली मरा हुआ है। आज जितने भी इंसान आप देखते हैं वो जिंदा तो हैं लेकिन मरे हुए हैं, क्योंकि गुनाह अंदर है। खुदा पाक खुदा है, वो गुनाह को देख नहीं सकता। वो गुनाहगार से तो मोहब्बत करता है लेकिन गुनाह से नफरत करता है। खुदा पाक खुदा है और खुदा गुनाहगार की दुआ को भी नहीं सुनता। इंसान के अंदर जब गुनाह आ गया तो आज जो भी इंसान दुनिया में पैदा होता है वो आदम के गुनाह की वजह से मौत उसके ऊपर है। मौत उसके ऊपर अपना रोब जमाए हुए, अपना तसल्लत जमाए हुए है। मौत उसके ऊपर कब्जा कर चुकी है और फिर उस नुतफे के जरिए से, उस सीड के जरिए से, उस स्पर्म के जरिए से वो मौत जो है वो हमारी औलाद में भी मुंतकिल हो जाती है। देखिए गुनाह कितना गंभीर है। एक छोटी सी नाफरमानी से हम खुदा के बागयदन से दूर चले गए, खुदा का जलाल हमें छोड़ गया। ग्लोरी ऑफ गॉड हैज लेफ्ट अस एंड वी आर अंडर द कर्स। सो अब जब मौत दुनिया में है, इसलिए दाऊद नबी फरमाते हैं कि मैं गुनाह की हालत में अपनी मां के पेट में पड़ा। क्या मतलब हुआ इसका? कि गुनाह जो है वो उस जीन के अंदर ही चला गया है, हमारे जीन के अंदर ही गुनाह है। कुछ लोग ये सवाल करते हैं कि जब गुनाह तो आदम ने किया था, हम उसकी सजा क्यों पा रहे हैं? मैं क्यों सजा पाऊं? क्या खुदा बेइंसाफी कर रहा है जो आदम के गुनाह की सजा हमें दे रहा है? खुदा कभी बेइंसाफी नहीं कर सकता, खुदा इंसाफ करता है। अगर आप ये सोचें कि हम आदम में से तो निकल कर आए हैं, सारे इंसान जो आज इस दुनिया में हैं वो आदम की औलाद ही हैं, और जब आदम ने गुनाह किया था उस वक्त हम कहां थे? हम आदम के अंदर ही थे। आदम के नुतफे से पैदा हुए तो हम आदम के अंदर ही थे, हम आदम में थे। इसलिए खुदा आदम की औलाद को सजा नहीं दे रहा, खुदा आदम को सजा दे रहा है और हम उस सजा में बराबर के शरीक हैं, हम उस गुनाह में भी शरीक हैं। हम उन गुनाहों की बात नहीं कर रहे जो इंसान इस दुनिया में रहकर करता है, हम उस गुनाह अजीम की बात कर रहे हैं जो मौरूसी गुनाह है, जो हमारे अंदर बसा हुआ है। हम झूठ बोलने की बात नहीं कर रहे, हम जनाकारी और हरामकारी और बदकारी और नशाबाजी की बात नहीं कर रहे। ये तो ब्रांचेस हैं सिन की जो हम देखते हैं। सिन की जो रूट है वो आदम से चली आ रही है, हमारे अंदर है। और आज जो भी इंसान आदम से पैदा होता है वो गुनाहगार है, चाहे उसने गुनाह किया है या नहीं किया। सबूत क्या है? क्योंकि वो मरता है। अगर गुनाह ना किया हो तो इंसान मरे क्यों? अगर मैंने गुनाह नहीं किया तो मैं मरूं क्यों? खुदा ना इंसाफी नहीं कर सकता, लेकिन क्योंकि मैंने गुनाह किया है। कब किया है? अपनी पैदाइश से पहले, मां के पेट में आने से पहले ही मैं गुनाहगार था, क्योंकि मैं आदम की औलाद हूं। अब फिर क्या करें, कैसे बचें, इसका हल क्या है? हर शख्स अपने मौरूसी गुनाह की वजह से और अपने किए हुए गुनाहों के सबब से मुर्दा है। आदम से यही तो कहा था, जिस दिन तू खाए। जब हम आदम की बात कर रहे हैं, हम एक ऐसे शख्स की बात कर रहे हैं जिसका कोई रिलीजन नहीं है। मैंने आपसे कितनी दफा कहा, जब खुदा ने बागयदन में आदम को बनाया तो उसने वहां कोई चर्च नहीं बनाया था। ये तो हमने बना लिए,
The word religion, आपको पता है उसकी definition क्या है, man made ways to God. खुदा ने तो कोई religion नहीं बनाया, ये तो इंसानों ने बना लिए. हम जिस आदम की बात कर रहे हैं उसका कोई religion नहीं था, इसलिए गुनाह का ताल्लुक किसी religion से भी नहीं है. कहीं हम ये समझ लें कि हमारा religion अच्छा है और दूसरे का religion गुनाहगार है, ये गलत बात है. गुनाह का ताल्लुक religion से नहीं, गुनाह का ताल्लुक इंसानियत से है. रिलीजन सारे कहते हैं कि गुनाह ना करो, कत्ल ना करो, फिर भी हम करते हैं. क्यों? क्योंकि गुनाह हमारे अंदर बसा हुआ है. एक क्रिश्चियन रिलीजन का आदमी भी गुनाह कर रहा है, हिंदू भी गुनाह कर रहा है, सिख भी गुनाह कर रहा है, मुसलमान भी गुनाह कर रहा है, जबकि उन रिलीजन कहता है कि गुनाह ना करो. इसका मतलब है रिलीजन गुनाह के ऊपर कंट्रोल नहीं कर सकता. रिलीजन गुनाह से इंसान को रोक नहीं सकता, क्योंकि गुनाह अंदर बसा हुआ है. चाहे मैं किसी हिंदू खानदान में पैदा हूं, क्रिश्चियन खानदान में पैदा हूं, सिख खानदान में पैदा हूं, फिर भी मेरे अंदर गुनाह ही है. आदम की नस्ल होने की वजह से, क्योंकि आदम का कोई रिलीजन था नहीं, आदम का तो खुदा के साथ रिलेशनशिप था. आदम खुदा की तरह बनाया गया था, दूसरे लफ्जों में खुदा ने एक और शख्सियत बनाई थी जो खुदा की तरह थी, पाक थी, पाक जात थी. अगले प्रोग्राम में हम देखेंगे कि मौत से बचने का हल क्या है, क्या हम मौत से बच सकते हैं, क्या हमारा जिस्म जो इस दुनिया में रह जाएगा वो गुनाह से बच सकता है, क्या हम इस दुनिया में रहते हुए पाक जिंदगी बसर करके खुदा के पास जा सकते हैं, क्या हमें अपनी डेस्टिनी मालूम है कि हम खुदा में से आए हैं और हमने उसके पास जाना है. इसलिए तीन क्वेश्चन जो हमेशा मैं आपसे पूछता हूं वो यही हैं कि मैं कौन हूं, आई एम आई, फ्रॉम वेयर आई केम, मैं कहां से आया हूं, वेयर आई एम गोइंग, मैं कहां जाऊंगा. आज आपसे ये सवाल है, क्या आप सच्चे खुदा को जानते हैं, क्या आप अपनी जात के बारे में जानते हैं, क्या आप मौत से निकलना चाहते हैं, आप मौत से छूटना चाहते हैं? अगर हां तो आप दुआ करें, खुदा जो कि सच्चा है वो खुद अपने आप को आप पर जाहिर करेगा, क्योंकि उसने आपके अंदर एक अलर्टिंग मशीन लगाई हुई है जिसका नाम है कॉन्शियस जमीर. आइए दुआ करें. बाप, आपकी शुक्रगुजारी करते हैं इस प्रोग्राम के लिए जिसके वसीले से आपका सच्चा कलाम लोगों तक जा रहा है. सुनने वालों को, देखने वालों को बरकत दे, इनकी बीमारियों से इनको शिफात आकर इनकी मुश्किलें आसान हो जाएं, इनके घरानों में बरकत आए, यीशु के नाम से आमीन. आपके नहाय शुक्रगुजार हैं आपने इस प्रोग्राम को देखा है. अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मुलाकात होगी, उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए. खुदा हाफिज. मुशीर खुदाई का दिल सलामी का शहजादा
سرسبز رہوں گا میں کیوں نہ گن تیرے گاؤں میں کیوں نہ گن تیرے گاؤں اجی مشیر خدا کا دل سلامی کا شہزادہ ساتھ دینا چے خدا نے سی